Very natural. So what is your thought about moving from the 70s cinema to more of a natural cinema, which is very much real nowadays, the real cinema, the real portrait of our society? So what is your thought about it? Like, how much should we promote the real cinema and, you know, the realness of our characters? Well, I always think that art should reflect the society. Yeah. So in that way, I always want to be a part of things that reflect accurately. Yeah. And we have a very colorful country and we use Indeed. Very colorful language. और मेरे घर में भी मैं तो उठते से ही गाली चलने लगती हैं खासकर मेरे ऊपर but yes no it's always very good to sometimes you play something else sometimes you play something like this and it's always a privilege all right so one more question for all of you that एक ऐसी चीज जिसका आप सभी अपहरण करना चाहोगे कोई लोग वो कोई भी चीज हो सकती है कोई इंसान हो सकता है या कोई भी एक भावना हो सकती है कुछ भी हो सकता है वो क्या होगी आप सभी के लिए मैं एक दो प्रोड्यूसर को तो जरूर अगवा करने वाला एंड हियर वी हैव द क्वीन ऑफ कंटेंट मेक सम नॉइस फॉर मिस एकता कपूर ऑल ऑफ यू कम ऑन आई रिक्वेस्ट मैम टू प्लीज जॉइन अस ऑन स्टेज ऑल राइट सो मैम आई वॉज आस्किंग आवर क्रू दैट एक ऐसी कौन सी चीज है जिसका आप ऐसी चीज या इंसान या भावना जिसका आप अपहरण करना चाहेंगे अपनी जिंदगी से या किसी और की जिंदगी से या इस दुनिया से मेटाबॉलिज्म क्या बात है क्या आई थिंक उस बात पे जोरदार तालियां होनी चाहिए यार क्या बात सॉरी गाइस रियली सॉरी आई मीन आई वुड यूज अ ट्रैफिक एक्सक्यूज बट एक्चुअली आई गॉट स्टक विद माय नेफ्यू So sorry. All right, ma'am. So, ma'am, since I would like to ask you one more question. Like, you know, all the stories and what was the story and what was the thought and the process behind selecting Apharan under the banner of Alt Balaji? So, I think we don't have Sir here, Goldie Sir. It was his idea. It came to me, and I think Snehil did the narrations, who's quite a quirky. Person herself, and I absolutely loved her narration so much so that I hired her in Balaji after that. I think the show I loved it. The director and producer is probably the most hardworking. In fact, I've wanted to work with him for years. Goldie sir has worked on one of the best shows on TV, and I haven't had the chance to work with him. And now we've got him here, and he, as you can see, directs like. I think very few directors have. I mean, he doesn't have. I don't think his talent has been given the due credit. So, he's probably, in my belief, television's best director, and probably one of the best directors. He like there was a time when Anurag and all were on TV, and we used to say that you know when if they ever get a chance in film, they'll do a great job. I say the same about Goldie sir. Round of applause, guys. Yeah, but it's round of applause for him. Exactly. And one more thing, I would like to ask our media. Like now, the floor is again open. If you guys would like to ask any questions to Ekta ma'am, please go ahead. जी जनाब. Hello, ma'am. Hi. मैम आपको हमेशा से क्रिटिसाइज भी किया जाता है यू सेट द ट्रेंड चाहे वो सास बहू हो या नागिन हो यू सेट द ट्रेंड और जो हर कोई चैनल से वो आपके ट्रेंड को फॉलो करते हैं लेकिन बट यू गेट लॉट ऑफ क्रिटिसिज्म फ्रॉम द जर्नलिस्ट साइड कि आप अंधविश्वास फैलाते हैं या सेक्सुअल एक्सप्लिसिटी फैलाते हैं बट यू गेट थम्स अप फ्रॉम योर व्यूअर्स योर फैंस उसको आप कैसे देखते हैं आपके फैंस आपने मेरा क्वेश्चन खुद ही आंसर कर लिया But I actually believe honestly that I'm very happy showing sex. Sex, there's no problem with sex. I think we should not have a problem with sex. The problem with our country is हमारे खाने के दांत और होते हैं, दिखाने के दांत और होते हैं. We should have a problem with non-consensual sex. We should have a problem with sexual crime. Sex is great. And as far as Andhvishwas goes, this is fantasy. Fantasy is great. Nagin is great. I mean, I loved Harry Potter. I love Game of Thrones. We don't match up in effects because our budgets are 1/100th of that. The day we get those kind of budgets, match up in that also. But we make up more than make up in our storyline, and that's why Nagin is such a big hit. As far as
world over, and this is, I'm talking about the post-colonial era, anything populist will be criticized. You cannot take a step with the fear of criticism. True, true. मैम एक और सवाल है आपसे कि रिसेंटली लॉट ऑफ गोइंग ऑन इन आवर कंट्री और दिल्ली दरबार में आपकी काफ़ी सुनी जाती है आप मतलब यू आर द नो वन चाहे वो सोनिया गांधी हो या नरेंद्र मोदी हो सब जानते हैं कि एकता कपूर को तो विल यू मेक द करंट सिनेरियो व्हाट इज गोइंग ऑन ओवर इन द कंट्री कुछ वेब सीरीज आप बनाएंगे करंट सिनेरियो आई हैव अ पॉलिटिकल वेब सीरीज कमिंग अप इट्स अ वेरी कॉन्ट्रोवर्शियल वन I don't want to talk about it, but I don't want to say anything more than that. Okay, it is a cow slaughter or mother full? No, I'm not talking about anything. Okay. At least. Thank you so much. Okay, yeah. Sir, aap logo se sawal hai, you went to the Big Boss house. How was the experience there? Big Boss house. Yes, sir. Thank you so much. Experience was great because it was actually we were mimicking. Main Shrishant play kar raha tha. She was playing. दीपिका तो हम लोगों ने बहुत मस्ती की बहुत रेयरली ऐसा होता है कि आपको ज़िंदगी में किसी और को मिमिक करने का मौका मिलता है वो भी इन अ फनी वे तो वहाँ पे यू कैन गो ऑल आउट एंड वी वेंट ऑल आउट हम लोगों ने बहुत बहुत मज़ा किया वहाँ पे जाने के बाद इट वाज अ गुड एक्सपीरियंस आई रिक्वेस्ट ऑल आवर मीडिया पीपल टू प्लीज कीप आवर कन्वर्सेशंस रिलेटेड टू अपहरण ओनली प्लीज थैंक यू सो मच थैंक यू मैम थैंक यू ऑलराइट एनी अदर क्वेश्चन All right, I have a question for ma'am. Ma'am, what was your experience working with this amazing cast and also the thought behind having this unique integration of a web series and a TV show? See, I'm not an international app. I don't have those budgets. What I have are some amazing actors who today put out a great post for us. What I have is the support of my channels who let me do a web series promotion after having no tie-up No paper, no law, no like signing. They just said, do what you want on Nagin. And I think these are the relationships I've built. Nagin is not only mine, but India's number one show. It has broken records in every language. I don't think you know this, but in Bengal, in South India, and in various places, apparently even on digital, it is one of the biggest hits. That goes to break a lot of myths about digital. But so, I mean, actually to get Nagin to promote Apharan, especially because Apharan is a mass product, for me would have been, I mean, I didn't want to lose this opportunity. I mean, both Surbhi and our friend here is like super popular in India. Pearl, Surbhi, Anita are stars. And I don't think I would waste an opportunity to use this platform. We have three other big stars here, Nidhi, Mahi, and Arunoday. And I think just getting this amalgamation, last time I think I did an amalgamation of Veeray the Wedding with Nagin. It was the first episode. I remember for the first time, I think Kareena and Sonam said, Aayega Tufaan, Giregi Bijli. I don't think they ever spoke those lines. They were like, we're loving it. Beautiful, beautiful. All right, and now I'll request all of us to please click a picture with a group picture. Ma'am. And now one picture with the cast of Apharan and Ekta, ma'am. Is Apharan hashtag sabka katega.
And now we'll open the floor for group interviews. Thank you so much, all of you, for coming here. And today we are here for Old Balaji Presents Apharan, which starts streaming from 14th of December. Once again, you're doing well in the online also, Alt Balaji. एक नया वेब सीरीज लेकर आ रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे? You know, I already like you. But ये कहना चाहूँगी कि Broken has done superbly well. The numbers are actually shocking. We thought it was an urban show, but masses में भी चला है. और now Apharan, I'm hoping कि audiences को ये भी बहुत अच्छा लगे. ये probably इस साल का मेरा सबसे ambitious web series है. Because ये बहुत tough shoot था actors के लिए and technicians के लिए जिन्होंने हरिद्वार में ये shoot ख़त्म करके आए हैं. और ये बहुत ही interesting small town, ये दो genres को मिलाकर बनाया है. It's a thriller, suspense thriller with a lot of humor. So मुझे ये genre breaking format बहुत अच्छा लगता है. तो मुझे बहुत expectations है इस show से. Okay, lot of people appreciate your work. वो क्या कहना चाहेंगे? I love you too. मैं ये कहना चाहूँगी कि बहुत, like आपने कहा, criticism भी मिलती है और बहुत, but मैंने एक dirty picture में एक रजत की लाइन थी, परवाह नहीं थी तो पंछी जैसी उड़ती थी, ज़रा क्या सोचा कि पर कर गए. सो इंसान जब अपना काम करता है उसे ये सोचना चाहिए कि, सोचना नहीं चाहिए कि लोग क्या सोच रहे हैं. तो आई डू माई जॉब और ना मैं ये कॉम्प्लीमेंट्स को सीरियसली लेती हूँ ना क्रिटिसिज्म को. ओके मैम, अच्छा दूसरों को भी पूछ लें. हाँ पूछ लो, पूछ लो, चलिए आप लोग विल टॉक लेटर. सो एकदम मैम, आगे कौन से थ्रिलर शो आप लाना चाहोगे डिजिटल? देखिए डिजिटल पे मेरे तीन चार और थ्रिलर्स आ रहे हैं. टेलीविजन पे अभी मैं वही प्रेस कॉन्फ्रेंस पे जाऊंगी, डायन. यस, सो आई लाइक प्लेइंग विद जॉनर्स. अभी हमने ड्रीम गर्ल लॉन्च किया आयुष्मान के साथ, ब्रोकन आया ऐप पे, देयर ऑफ कोर्स Apharan, and then there is Diane. This is all November and December. Okay. And also Ekta Karan Johar ne which company abhi just unki on the way hai, to unke liye kya kehna chahenge? Aur unhe I already wrote on his wall, welcome home brother. Okay, Ekta, jab hum content ki baat karte hain to freedom kisme zyada hota hai, filmon mein ya fir web series mein? Mujhe personally lagta hai web series mein, because hame star cast kitna saleable hai से ज़्यादा एक्टर्स कितने उस रोल में फिट करते हैं सोचना पड़ता है. वी डोंट हैव टू थिंक कि ये बिकेगा कि नहीं. खुद का ऐप है, कंटेंट पीपल अपने मोबाइल पे देखते हैं, उनको 200 रुपये भरने नहीं पड़ते थिएटर में जाने के लिए. तो वो कंटेंट पर कंटेंट देखते हैं. कुछ बड़े स्टार्स का कंटेंट भी नहीं चलता और कुछ मीडियम लेवल स्टार्स का कंटेंट सुपर्ब जाता है. तो इट्स अ वेरी वेरी लिबरेटिंग मीडियम. ओके, इसी के साथ में बहुत सारी कहानी आप ऑलरेडी दिखा चुकी हैं, चाहे सीरियल की बात हो चाहे वेब सीरीज की बात हो, ऐसी और कौन सी कहानी है जो आप बताना चाहती हो वेब सीरीज या सीरियल की? ऐसी बहुत सारी कहानियाँ हैं, बिकॉज एज अ प्रोड्यूसर टीवी थोड़ा बहुत लिमिटिंग है. आप किसी के घर में जा रहे हो और आपको बहुत सोचना पड़ता है कि आप किसी की फैमिली व्यूइंग, हमारे देश में हम फैमिली व्यूइंग के वक्त एक फैमिली फेस रखते हैं, मतलब कि हम जो अपने फैमिली के साथ देखते हैं अकेले में बहुत अलग चीज़ें देखते हैं. सो वे सो केयरफुल दैट हम कुछ स्टोरीज में लिमिट हो जाते हैं. लोग चाहते हैं कि कभी भी एक स्पेशली लड़कियों का कैरेक्टर एक सीमा में रहे, और इससे शायद कभी कभी लड़कियों को ये प्रेशर में जीना पड़ता है कि हमें एक सीमा में क्यों रहना पड़ता है. बट टेलीविजन एक्सपेक्ट्स दैट आउट ऑफ यू एंड इट्स सम वे लिमिटिंग फॉर इवन अस मेकर्स. वाइल ऑन द डिजिटल स्पेस यू कैन रियली प्ले, यू हैव पाथ ब्रेकिंग कैरेक्टर्स. फॉर मी व्हेन आई हैड मेड डर्टी पिक्चर, इट वॉज माई फर्स्ट आई शुड से इमोशनल रिलीज एज फार एज व्हाट आई वांटेड टू से, यू नो. ओके, आपने कौन सी एक चीज़ को ज़्यादा ध्यान में रखा? ये एक्चुअली कॉन्टेंट एंड कंटेंट दोनों मिस्टर गोल्डी का है एंड सिद्धार्थ सेन गुप्ता का है, एंड आई थिंक ही वुड बी द राइट मैन टू आंसर. लेट हिम ऑल्सो. हाँ जी, बहुत ही अच्छा. इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी इंट्रीगिंग, वेरी एजी, वेरी रियल. द वेब सीरीज इज गोइंग टू बी रियली नाइस. करेक्ट. मैं ये कहना चाहूँगा कि ट्रेलर भी बहुत अच्छा है, स्टोरी वाइज भी मैंने जितना सुना है उतना बहुत ही अच्छा लग रहा है. मैं देखने में बहुत इंटरेस्टेड हूँ.
मैं वेट कर रहा हूँ कि लॉन्च हो और मैं देखना शुरू करूँ, बिकॉज़ दीज डेज इट्स सो रियल. जो हम टेलीविज़न पे काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं बिकॉज हमारी ऑडियंस अलग है तो हम वो चीज़ें नहीं दिखा पाते, लेकिन वेब सीरीज़ में वो सारी चीज़ें भी दिखा पाते हैं जो सोसाइटी के बहुत इंटरनल पार्ट से आपको सच्चाई निकाल के ला के देते हैं, उसी लैंग्वेज में, उसी डायलेक्ट में, उसी तरीके से वो सब कुछ दिखा पाते हैं. तो इट्स वेरी गुड एंड आई एम सो लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. ओके, अगर आगे जाके आप लोग भी कुछ इस तरीके से कुछ करेंगे, कुछ वेब सीरीज से कुछ करना चाहते हैं? बिल्कुल बिल्कुल, अगर ऐसा कुछ मिलता है इंशाल्लाह, कुछ ऐसी चीज़ आती है तो आई वुड लव टू डू इट, और मुझे अच्छा लगेगा कुछ अलग कैरेक्टर पोर्ट्रे करना जो मैंने जनरली टीवी में नहीं किया है. या एब्सोल्युटली आई वुड लव टू डू something really different than this what I'm doing right now. Yeah, we are not supposed to reveal my friend. Uske liye dekhte rahiye Nagin Saturday Sunday on Colors 8 p.m. bas new year ka happy new year. May this new year bring a lot of fun, a lot of happiness, good health and success to you all. आप सभी को नए साल की बहुत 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 शुभकामनाएं. आप सभी अपना ख्याल रखिए, नए साल में अच्छे अच्छे रेजोल्यूशंस लीजिए, और जो भी चीज़ें अगर आपको ऐसी लगती हैं कि जो ठीक नहीं है आपकी ज़िंदगी में तो उन्हें ठीक कर लीजिए. गॉड ब्लेस, गॉड ब्लेस. दो क्वेश्चन है इनके, बस उनके हो गया. इकट्ठा शुरू हो गया. ओके, चलो चलो कम. मैं ये कहना चाहूँगी जो मधु है इस बार वो मुझे लग रहा है कि तुम वैसी हो मैं आप जो बोल रहे हो ना कि मैंने ये कभी प्ले नहीं किया है. हाँ, मैं सेकंड नहीं है, और मैंने इनके साथ शूट मैंने किया भी नहीं है, मैंने सिर्फ इनका पार्ट पढ़ा है. एंड शी हैज नेवर प्लेड समथिंग लाइक दैट, आई कैन से. लग रहा है देखकर, लेकिन वैसा नहीं है. शी इज वेरी मिस्टीरियस इस बार. वो नेगेटिव नहीं है कि नॉर्मली 15 साल एंड ऑल उसमें बहुत नेगेटिव है, बहुत ही प्लॉटिंग स्कीमिंग करती है, बहुत ही ग्रे है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, बहुत अच्छी है इसमें. एंड लेकिन मिस्टीरियस है बहुत ज़्यादा. ओके, आप क्या कहना चाहेंगे? आपके किरदार को भी लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, तारीफें बहुत सारी जा रही हैं. ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड लड़की है एंड यू डोंट नो, सीरीज़ के मिडवे तक तुम्हें समझ नहीं आता है कि क्यों कर रही है, क्या कर रही है, एंड इतना गलत कर रही है, क्योंकि शी कम्स अक्रॉस इज़ वेरी सिंपल, बट देन सब कुछ खुलता है एंड विद एपिसोड्स यू स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग कि पुरानी लव स्टोरी क्या थी, अभी कितना कॉम्प्लिकेटेड है, क्या हुआ, क्यों हुआ. सो या ओके भाई, जिस तरीके से आपने कहा कि आप हमेशा से वेब सीरीज करना चाहती थी और एक तक अपने साथ काम करना चाहती थी, सो मतलब क्या रिएक्शन था आपका जब आपको मालूम पड़ा कि यू आर डूइंग अ वेब सीरीज विद एक तक? आई इनिशियली डिड नो. जब मैं मिलने गई थी सिद्धार्थ से, मुझे सिद्धार्थ बहुत अच्छे लगे, मुझे स्टोरी बहुत अच्छी लगी, और जब उन्होंने बताया कि ऑल बालाजी कर रहे हैं इसको तो ऑब्वियसली मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड और खुश थी. वेरी गुड. मैं करने जा रही हूँ अभी शूट, जब अपना ये सब खत्म होगा तो फिर मैं शूटिंग में जाऊँगी और मैं देखूँगी. बस मैंने टीवी सेट्स पे बहुत कम गई हूँ तो मुझे, और नागिन तो वैसे ही बहुत ही पॉपुलर शो है, तो आई एम जस्ट लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. आई थिंक माई एंटायर फैमिली इज लुकिंग फॉरवर्ड टू, माई फ्रेंड्स एंड देयर फैमिलीज आर लुकिंग फॉरवर्ड टू सी मी ऑन नागिन, सो इट्स एक्साइटिंग. ओके, वेब सीरीज करना कितना मतलब, यू डिड लॉट ऑफ फिल्म? हाँ जी, ये मेरा पहला वेब सीरीज़ है. कैसा रहा? बहुत अच्छा रहा. मुझे आई थिंक कंटेंट इज़ बहुत इंपॉर्टेंट फॉर मी. अच्छी स्क्रिप्ट होना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो कोई भी प्लेटफॉर्म हो, तो ये इस प्लेटफॉर्म पर भी अगर अच्छी स्क्रिप्ट मिल रही है तो व्हाई नॉट. आई रियली वांट टू एक्सपीरियंस द वेब सीरीज. ओके, आखिर में अपने फैंस एंड ऑडियंस के लिए क्या कहना चाहेंगे? यही कहना चाहेंगे हम लोग कि 14th ऑफ दिसंबर को प्लीज़ वॉच अपहरण ऑन ऑल्ट बालाजी.